व्हाट्सअप गाइस, सुबह के बज रहे हैं 7 और आज का ब्लॉग ज़्यादा कुछ खास नहीं वाला है। आज मैं बात करने वाला हूँ अपने डॉग्स की। एक्चुअली वो डॉग्स नहीं, दो बीच हैं। देखिए, एक देख सकते हैं, ये मेरे पीछे एक लैब्राडोर जिसका नाम है स्वीटी। ये बहुत ही स्वीट और नाम से ही स्वीटी है ये। और मेरे पीछे एक जर्मन शेफर्ड भी बैठा है जो कि बहुत ही एग्रेसिव है। आपको अभी तो शांत दिखेगा, लेकिन अभी थोड़ा दिखाता हूँ आगे की वीडियो में एग्रेसिव। इसका नाम है चंदू। चंदू चंदू तो सोती रहोगी। इधर आओ। चंदू चंदू इधर आओ, आओ इधर आओ, आओ। चंदू आओ, आ जाओ, इधर आओ।